कस्टमर का कहना था कि मेरी कार में से पीछे से एक अजीब सी अननोन आवाज आ रही है। डेंटर हाथों से डिग्गी को हिलाकर देखा तो भी आवाज काफी जोर से आ रही थी। प्लाई खोली तो पाया जो चादर कंपनी की एक्स्ट्रा सपोर्ट के लिए अंदर की साइड में जो सपोर्ट कंपनी ने इंस्टॉल की थी उसकी बेल्डिंग टूट के अलग हो गई थी, जिसके कारण वो सपोर्ट डिग्गी में आवाज कर रही थी। बूट के डोर को रिपेयर करके कस्टमर को चेक कराया तो उसकी खुशी का ठिकाना ना रहा।